नमस्ते, सूर्या फार्मास्यूटिकल वाराणसी से मैं बोल रहा हूँ। मैं आपको ब्रोंको टी और हिपैटोमेट टैबलेट के बारे में बताने आया हूँ आज। जो ये कोरोना या कोविड बीमार से ग्रसित हो चुके हैं और जिनके लंग्स में कमजोरी आ चुकी है, उनके लिए ये ब्रोंको टी और हिपैटोमेट का कॉम्बिनेशन रामबाण है। ब्रोंको टी शीर्षादि चाय के नाम से भी जानी जाती है, जो पिछले 40 वर्षों से निर्माण सूर्या फार्मा कर रही है। आप इसका सेवन करें और लाभ पाएं।